आजकल की लड़कियों को मोबाइल से फुर्सत मिलेगी तो कोई घर का काम करेंगी ना। ऊपर से ये लाइट दिन में 4 दफा जाती है और अगर गलती से आ जाए तो वोल्टेज ही पूरा नहीं आता। अच्छा खाला, गुस्सा छोड़े, पानी पिया। तुम्हारे घर कौन सा ठंडा पानी मिलेगा? अरे ये तो वाकई ठंडा है। पर कैसे? ये सब हाई रेफ्रिजरेटर का कमाल है, जो लो वोल्टेज पर भी जबरदस्त चलता है और पूरे 100 घंटे तक अपनी कूलिंग बरकरार रखता है। 100 घंटे तक? वो भी बिना बिजली के। और वो घर ही क्या खाला, जहाँ पानी भी ठंडा न मिले। जी हाँ, सिर्फ हाई रेफ्रिजरेटर चले लो वोल्टेज पर भी बड़ी आसानी से और रखे कूलिंग बरकरार पूरे 100 घंटे तक लगातार 10 साल की वारंटी के साथ। हायर इंस्पायर्ड लिविंग।